हाँ तो दोस्तों ये देखिए लेनोवो का ये लैपटॉप है। ये आज मैं सुबह जैसे इसे ओपन करता हूँ दिखता है कुछ ज़्यादा ही आवाज़ कर रही है। और आप लोग के साथ में ये सेम प्रॉब्लम तो दोस्तों आज बने रहो इसी वीडियो में। मैं दिखाऊंगा कि कैसे ये रिपेयर हो सकता है। अगर रिपेयर होने के बाद तो रिपेयर होगा या फिर आप एक्सचेंज कर सकते हो। एक्सचेंज करने में से 800 के खर्च जाते हैं, 800 या 900 के खर्च आ जाएगा। बट अगर आप इसे रिपेयर कर लेते हो खुद से घर पे ही तो आप इसे आराम से जीरो कॉस्ट पे इसे रिपेयर कर पाओगे। इसके लिए सबसे पहले आपको इसको शट डाउन कर देना है। बिल्कुल भी आपको चालू में इसे नहीं खोलना है दोस्तों। इसे शट डाउन मारेंगे। इसे शट डाउन मारने के बाद देखिए शट डाउन हो रहा है। इसे फटाक से पलटी मार देता हूँ। आपको एक स्क्रू ड्राइवर देना है। देखिए फैन है और ये इसका आपको कवर हटाना होगा ताकि इसे आप रिपेयर कर सकें। आपको एक स्क्रू ड्राइवर देना होगा कुछ इस तरह से। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे लोकल शॉप पे कोई मोबाइल रिपेयरिंग का शॉप होगा तो वहाँ पे जाकर आप ले सकते हैं। इसे फटाफट से खोल लेना है। जैसे मैं खोल रहा हूँ पूरा स्टेप बाय स्टेप देखना दोस्तों। आपको बिल्कुल भी वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। अगर आप वीडियो को स्किप करते हैं तो फिर आपको बाद में प्रॉब्लम हो सकती है। आपको कोई भी ज़रूरत नहीं है दोस्तों कि आप जाएँ शॉप पे, शॉप वाले से इसे रिपेयर करवाएँ। वो आपका आधा पैसा ले लेगा तो कोई फ़ायदा रहेगा नहीं। आप इसे घर पे ही रिपेयर कर सकते हैं। ये देख सकते हैं यहाँ पे इसका ये वायर लगा हुआ है और ये हमारे कुछ इस तरह से फैन है। आपको सबसे पहले इसमें चेक करना है कि कहीं पे न कहीं पे कोई कचरा हो जो इस पे फंस रहा हो, जैसे कि बन रही है। पहले आपको सबसे पहले केयरफुल लगाना है दोस्तों। आपको आराम से चेक करना है एक एक कोने में कि कहीं कुछ इस पे फंसा हुआ तो नहीं है। इससे पहले भी मैंने मेरे लैपटॉप में एक ऐसा ही प्रॉब्लम आया आया हुआ था। मैंने उसे रिपेयर कर दिया हूँ तो मुझे पता है कि हाँ इसमें कुछ न कुछ फंसा हुआ रहने के कारण ही ये आवाज़ करती है। मतलब ध्यान से आपको चेक करना है कि कोने में, जैसा कि मैं बता रहा हूँ बिल्कुल वीडियो को स्किप मत कीजिएगा दोस्तों। और अगर आप इसे खोलते हैं इसमें आपको डस्ट मिलता है तो आपको साफ़ कर लेना है। आप इसे पेंटिंग ब्रश से भी साफ़ कर सकते हैं। अगर पेंटिंग ब्रश नहीं है तो जो आप ब्रश करते हैं ब्रश, उससे भी आप इसे साफ़ कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों इसमें शायद से मुझे भी पता नहीं चल रहा है। मैं एक सेकंड देखता हूँ सही से। तो देखिए इसमें दोस्तों आपको एक कागज़ फंसी हुई दिख रही है। ये शायद इसी का स्टिकर इसमें फंस गया है। तो आपको इसे निकालना कैसे है? सबसे पहले आप अपना स्क्रू ड्राइवर से इसे बाहर कर दीजिएगा जैसे मैं कर रहा हूँ। ध्यान रहे आपको जोर से दबाना नहीं है। बाहर आ चुकी है। एंड आपको इसको चूटे अगर आपके पास में है तो चूटा की मदद से आप इसे बाहर कर सकते हैं। और अगर नहीं तो आप एक सीजर दे दीजिएगा। मैं दिखाता हूँ सीजर कहाँ गया। हाँ, आपको एक सीजर सीजर की मदद से आप इसे आराम से बाहर कर पाएंगे। कुछ नहीं करना दोस्तों, आपको देखिए इस तरह से आप इसे लीजिए। अच्छा, आराम से दोस्तों आपको सीजर को फैलाना है। और देखिए ये इतना बड़ा टुकड़ा था दोस्तों उसके अंदर में का स्टिकर है। कहीं कंप्लेंट पे इसके स्टिकर चिपका हुआ था और ये फैन में चला गया था। देख सकते हैं इसके आपको दोनों टुकड़े निकाल, दोनों टुकड़े का आपके में जितना भी टुकड़ा होगा वो सारे टुकड़े को निकाल देना। मेरे में दो टुकड़ा था तो मैं दोनों टुकड़े को निकाल रहा हूँ। तो इसे निकालने के बाद आपको फिर से एक अच्छी तरह से चेक कर लेना है कि और कहीं कुछ फंसा हुआ तो नहीं है। अगर फंसा हुआ है तो आप उसे भी निकाल दीजिएगा आराम से। और अगर फंसा हुआ नहीं है तो कुछ नहीं करना दोस्तों, आपको फटाक से इसका ढक्कन को बंद करना है एंड स्क्रू ड्राइवर से इसे टाइट कर देना है। तो दोस्तों आप इससे पहले फिर से एक बार ढक्कन बंद करने से पहले आप एक बार इसे चेक कर सकते हैं कि नॉइस इसका बंद हुआ या नहीं हुआ। बट हमारा मुझे पता था कि इसे नॉइस कर रहा है तो मैं इसे फटाक से बंद कर देता हूँ। और आप भी चाहें तो इसे बंद कर सकते हैं बिना चेक किए। 100% वर्क करती है। कोई भी दोस्तों आपको ज़रूरत नहीं है 800-900 रुपये खर्च करने के लिए या आपको रिपेयरिंग वाले के पास जाने के लिए। फालतू खर्च करने से कोई फ़ायदा है नहीं। और अगर फिर भी आप इसे खर्च करना चाहते हैं आपके पास बहुत ज़्यादा रुपया हो गया तो जाके खर्च कर सकते हैं। फटाक से मैं बंद कर लेता हूँ और आपको मैं चेक करवाता हूँ कि अभी आप नॉइस कर रहा है या नहीं कर रहा है। मैं इसे चालू कर देता हूँ।
बैकग्राउंड को दोस्तों आप नज़रअंदाज कीजिएगा। यहाँ शॉप पे बैठा हूँ अपने, तो ये बाहर में बाइक वाइक चलता है तो ज़्यादा आवाज़ करती है। फिलहाल उसको आप इग्नोर कीजिए एंड इस नॉइज़ को देखिए कि यहाँ पे भी कोई नॉइज़ आपको सुनाई को नहीं देगी। देख सकते हैं, मैं फैन तरफ से भी आपको दिखा देता हूँ, कोई नॉइज़ नहीं आ रहा है। तो दोस्तों ये 100% आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस हिट कर दीजिएगा, ताकि ऐसे ही आने वाली वीडियो का अपडेट आप तक पहुँच जाए।